अरे मालिक, मालिक, सो रहे हो? अरे आई तो गोली दाग दी हो यार। हम हैं कहीं हैं? अरे गोली मत मारना यार। ओ ये देखिए बैठते हैं। अरे मालिक, अरे उठ के बैठो। अरे गाड़ी वाड़ी सफाई करनी है? तो गाड़ी सफाई करिए, दीपावली बाहर आ गया। बताओ सारी गाड़ियां वैसे पड़ी हुई हैं। क्यों मालिक? अरे गाड़ी वाड़ी सफाई करना है तो गाड़ी को लेकर आओ, हम सफाई करते हैं। कहाँ है गाड़ी? सब रखी हुई है, जाओ उठा लेके आओ। आप मालिक कैसे हो यार? हालो जाओ गाड़ी, जाओ गाड़ी लेके आओ। मंजित, ये आए रे देखिए, ये देखिए बंदूक की, ये देखो ये देखो हमको गिरा दिया है। अरे मालिक कहाँ उठाइए ना हमें। गिरा दो। बाल नोच रहा है। छोटे मालिक मार रहे हैं भाई। अरे मालिक बताओ, अरे मालिक बताओ। अरे उसको गोली मत मारिए यार, इसे गोली मत मारिए, छोटे मालिक हैं। देखो मेरा गला दबा रहे हैं, ये देखो गला दबा रहे हैं। अरे रे दबा दिए, दबा दिए। अरे रे दबा दिए यार। अरे मालिक साहब, अरे हमको तो बता दिया यार। मालिक हमारा नहीं लिखो यार, तो हमका मार खबा दी हो छोटे मालिक से हैं। तुम्हारा हम बताओ गाड़ी साफ करे आए रहन, और तो गाड़ी साफ करे बजाय तो हमें क्या साफ करवाए बाज गए आए। बताओ बंदूक ले आई, देखो हमरे ऊपर गोड़े पहाड़ दिए। ओ नो, ये देखो हमरे गोड़े में घाव लाग गया। क्या देखो है? अरे तुम हंसा था यार हैं? जो ऊपर बैठो मालिक, हाँ ऊपर बैठो। ओ ये देखो मालिक साहब गाड़ी पर बैठ कर ट्रक पे उल्ट होने जा रहे हैं। ये देखो मालिक हमरे झूला पे झूलोगे। चलो ये देखिए, इधर रख दीजिए झालू। ये देखो जेसीबी। माँ जी हो यार, गाड़ी से मारती हो, कौन मन मालिक हो यार? ये देखो गाड़ी आ रही है, ये देखिए बाइक हो गई, ये देखिए। और ये क्या है? तो यहाँ पकड़िए, हम आप पड़ रही हो। चलो चलो चलो, हेलीकॉप्टर से चलना है। हेलीकॉप्टर वो गिरी को। ओ डुक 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 खोपड़ी बैठे जा रहे जा रहे जा रहे जा रहे। ओ नो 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 नो, जा रही है जा रही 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 जा रही। ये देखो जा रहे, हेलीकॉप्टर जा रहा है, हेलीकॉप्टर जा रहा है, हेलीकॉप्टर। ओ नो, ये देखो पकड़ लिया गया। ये देखो बाबू, इसे देखिए, इसे ये देखिए, इसको पूंछ पकड़ के खींचा गया और इसको छोड़ा गया। ओ नो, इसको भाग गया भाग गया भाग गया भाग गया भाग गया। चलो और अगला देखते हैं क्या आने वाला है। क्यों बच्चों, आप लोगों को पसंद आई हो तो लाइक करें और
वीडियो को शेयर करें और सब्सक्राइब करें। अगली वीडियो में फिर मिलेंगे मनजीत व अमरजीत। तब तक के लिए बाय।